और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के कड़े निर्देश के बाद छिंदवाड़ा जिला प्रशासन ने कार्रवाई की है। छिंदवाड़ा एसपी अजय पांडे ने कफ सिरप पीने से 11 बच्चों की मौत मामले में बड़ी कार्रवाई की। मिसर्स श्रेसन फार्मास्यूटिकल कंपनी और शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। बीएमओ डॉक्टर अंकित सहलाम की शिकायत पर एसपी ने एक्शन लिया है। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि जांच के लिए एसआईटी भी गठित कर दी गई है, जो तमिलनाडु जाकर जांच करेगी। फार्मा कंपनी और डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ परासिया पुलिस थाने में कई धाराओं के तहत एफआईआर दर्ज कर ली गई है। जांच रिपोर्ट में बताया गया है कि एक जो सबसे कुलचर था कोलरेफ, तो उसमें एक ऐसा कंपाउंड है जिस वजह से जो है ये मृत्यु का होना पाया गया है। फैक्ट्स आते जाएंगे, जो तथ्य उसमें आते जाएंगे, उसके हिसाब से जो आगे हम कार्रवाई करते हैं। स्वास्थ्य मंत्री जी ने भी उस समय अगर उसका वो ले लेते संज्ञान में और उसी समय कार्रवाई हो जाती और सिरप देना बच्चों को हो जाता, तो ये 6 बच्चे जो 6 और की जान चली गई बच सकते थे। जांच में 3 दिन लग गए, जबकि तमिलनाडु सरकार ने तुरंत 8 घंटे में बता दिया था कि ये इसमें जहर मिला हुआ है। हमने कठोर कार्रवाई की है, कंपनी के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है और कुछ अधिकारी कर्मचारियों के लापरवाही की एफआईआर दर्ज की है और सरकार इस मामले को गंभीरता से ले रही है, कठोर कार्रवाई कर रही है और सारी कंपनियों को हिदायत भी दे रही है